मैं अंडा हूँ, मुझे फ्रिज की जरूरत नहीं होती, रूम टेम्परेचर काफी है। लेकिन एक बार ठंडा किया तो फिर ठंडा ही रखना। मैं सेब हूँ, मुझसे गैस निकलती है जो दूसरे फलों को जल्दी खराब कर देती है, इसलिए मुझे अलग रखना। अगर मैं सख्त हो जाऊँ तो जार में बस एक ब्रेड का टुकड़ा डाल दो, मैं उसकी नमी सोख कर फिर से नरम हो जाऊंगा। मुझे पेपर बैग में रखो, मैं फ्रेश रहूंगा। प्लास्टिक बैग में नमी फंस जाती है और मैं जल्दी खराब हो जाता हूँ। मुझे पेपर टॉवल में लपेट कर रखो, मैं 2 हफ्ते तक कुरकुरा रहूंगा। प्लास्टिक बैग में मैं जल्दी खराब हो जाता हूँ। मैं बटर हूँ, ज्यादा गर्मी ना हो तो मैं बिना फ्रिज के भी कई दिन सॉफ्ट रह सकता हूँ। सॉल्टेड बटर ज्यादा चलता है,